इस मिक्सर का मेन प्लग मेन लाइन में देकर और यहाँ रोटरी स्विच घुमाने पर मिक्सर देखिए ठीक चल रहा है। लेकिन जब इसके जार को बैठाते हैं और मशीन को चालू करते हैं तो यह आवाज करने लगता है, क्योंकि देखिए इसका ब्लेड टूटा हुआ है, इसलिए वह आवाज कर रहा है। तो इस पुराने टूटे हुए ब्लेड को निकालकर इसमें इसी तरह का नया ब्लेड डालकर इसको ठीक से कस देंगे। टाइट कसेंगे ताकि खुले नहीं। देखिए अब आपका मोटर ओके हो गया। थैंक यू।